नमस्कार, मेरा नाम है आलोक। प्रस्तुत है एक कविता जिसका शीर्षक है माँ ही संपूर्ण संसार है। माँ तू ही संपूर्ण संसार है, ममता की सजीव मूरत है। तू करती इस चक्र का पालन पोषण, तुझमें तो शक्ति अपार है। सृष्टि के चक्र तुझसे ही चलते हैं, इसका तू ही प्रमाण है। अपने कोख में रखकर संतान की रक्षा करती है, फिर अपने आंचल से बच्चे को अमृत का पान भी कराती है। फिर ज्ञान सीख और समझ देकर उसको बड़ा बनाती हो, उसकी हर गलतियों को झट से माफ कर देती हो। खुद भूखा रखकर अपने बच्चे को खिलाती हो, खुद गीले में सोकर बच्चे को सूखे में सुलाती हो। बच्चे की उंगली पकड़ चलना भी सिखलाती हो, उसका हाथ पकड़ लिखना भी सिखाती हो। अपने हाथों से खाने का कौर भी उसे खिलाती हो। रोता है जब बच्चा, तब अपनी बाहों में लेकर उसे थपथपा कर सुलाती हो। खिलौने हो या मिठाई, अपने बच्चे की हर जिद पूरी करवाती हो। स्कूल और पिताजी के डांट से भी बचाती हो। मन पसंद कपड़े पहनवा कर खुशियां अपार देती हो। छोटी सी चोट लगने पर घर आसमां पर उठाती हो। बीमार हो जाए जो बच्चा, बिन सोए पूरा ख्याल रखती हो। बच्चों की खुशियों के लिए जीवन पर्यंत अनेकों संघर्ष करती हो। घर का सारा काम खत्म करके सबसे आखिर में सोती है। लाख दर्द हो मगर सब कुछ सहन कर जाती है। बच्चों के कड़वे बोल से कभी अपना मन न मैला करती है। बहन बेटी आदि सभी अनेकों रूपों का धर्म पूर्वक पालन भी करती है। संकट की घड़ी में वह कभी नहीं घबराती है। अपने परिवार को शून्य से सफलता की अंतिम सीढ़ी तक पहुंचाती है। बदले में कभी किसी से कुछ भी ना मांगती है। माँ के अनगिनत परोपकारों को गिनवाए नहीं जा सकते हैं। हर श्वास उसकी ऋणी है, जिसे कभी भुला नहीं सकते हैं। सबको खाना खिलाकर सबसे आखिर में खाती है। बच्चों की चोट जो लग जाए तो खुद ज्यादा घबराती है। अपने ममता की स्नेह की बरसात बच्चों पर लुटाती है। लिख पढ़ाकर वह बच्चों को काबिल बनाती है। संस्कार का पाठ भी बच्चों को पढ़ाती है। माँ बच्चे के लिए खुद का ख्याल रखना भूल जाती है। वो माँ है, हर संकट से खुशी खुशी लड़ जाती है। माँ के किए गए उपकारों को लाख जन्म लेकर भी हम उतार ना सकते हैं। सच में ईश्वर का स्वरूप होती है माँ। सारे दुख खुद सहकर खुशियाँ बिखेर देती है माँ।